सब्सक्राइब कीजिए यूपी ताजा न्यूज चैनल को और घंटी को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले आप तक खबरें पहुंच जाएं। अबे बहुत लोग उत्तर प्रदेश से एक दुखद समाचार मिले। उत्तर प्रदेश कुशीनगर में जो हमारे बच्चे स्कूल वैन में जा रहे थे वो रेलवे से टकरा गए। काफ़ी बच्चों की मृत्यु हो गई। बहुत बड़ी दुखद समाचार मुझे यहाँ आते ही सब मिला। बहुत पीड़ा हुई। उत्तर प्रदेश सरकार आवश्यक कार्रवाई करेगी। रेलवे डिपार्टमेंट आवश्यक कार्यवाही करेगा। बहुत ही दुखद हादसा हुआ है। मैं परिवारजनों को संवेदना देता हूँ। हम सबके ऊपर बहुत ठेस पहुँची है और ख़ास तौर पे छोटे बच्चों के साथ जो हुआ है उसके लिए मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि उनकी आत्मा को शांति मिले, परिवारजनों को भी शांति मिले। जो इंजर्ड हैं वो जल्द से जल्द ठीक हों। और अभी सभी अधिकारियों को भी चर्चा की है मैंने सुबह भी। अब मैं फिर रेल भवन जा रहा हूँ, फाइनल डिसीजंस लेंगे। कुछ निर्णय सेफ्टी के संबंध में हमने, जब मैं नया मंत्री बना था सितंबर में ही और तेज गति देने के लिए थे। उसके हिसाब से आप सभी के पास जानकारियाँ हैं, काफ़ी अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग्स देश भर में बंद हुए हैं और उस काम को कैसे हम पूर्णतः जल्द से जल्द देश भर के अनमैन्ड लेवल क्रॉसिंग्स बंद कर सकें, इसके लिए पूरी रेलवे प्रतिबद्ध है। और सेफ्टी